ओ जी अस्सलाम वालेकुम। लो दोस्तों बच्चों का शौक करो ज़रा माशाल्लाह फुल पलाई एक्टिव बच्चे ठीक है सेहत याफ्ता। चेक कर लो इन्होंने रंग चेक कर लो बच्चों का शौक कर लो। 5 6 7 8 9 10 11 बच्चे ने 12 बच्चे ने सही 12 बच्चे ने जी ब्रदर 12 बच्चे ने शौक कर लो तुसी माशाल्लाह। वेखो सो फुल एक्टिव है वेखो बच्चे ठीक है जी। जिस भाई की समझ आए मेरे नाल रब्ता कर ले। लोकेशन लाहौर शहर कारगोवाल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाए। जोड़े का तुहानू शौक कराया अंदर टैडी गोल्डन सारे ही बच्चे है ने। फुल पलाई च 0 कली के बच्चे ने सेहतमंद ने दाल दाने के पले ने फीड वाले बच्चे नहीं है।